हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। ये महिंद्रा सुप्रियो है। इसका पिछला पहिया देखिए बैठा हुआ है। चलिए इसको स्टेपनी चेंज करके हम आपको दिखाते हैं किस तरीका से चेंज करते हैं। 3 गो टूल्स है। पहले मेन नट ढीला करेंगे। पहले मेन नट ढीला करेंगे चारों को। देखिए जक यहीं पर लगता है। इसका जक इसी तरह से लगा लीजिएगा। और ये हैंडल है, हैंडल को फंसा लेंगे। ऐसे फंसा के घुमा के टायर को हम उठाएंगे। देख सकते हैं टायर बिल्कुल आसान है। आप खोलने से पहले क्या करिएगा कि टायर में ईंटा जरूर लगाइएगा। देखिए टायर उठ गया है। अब रिंच से हम हल्का हल्का से ढीला कर लेंगे पूरा चारों को। अब हाथ से हम नट को खोलेंगे। धीरे धीरे खोलेंगे। नट खुल चुका है। अब टायर को बाहर निकालेंगे। चलिए अब चक्का को हम फिट करते हैं। स्टेपनी को नट को पहले हाथ से कसेंगे। चारों को कसेंगे। बिल्कुल आसान है कसना। ये 21 नंबर रिंच से हम कसेंगे। फंसाएंगे पहले अच्छे से 21 नंबर रिंच से। अब जग को गिराएंगे। जग गिर चुका है। चलिए अब फाइनल टाइट करेंगे। नट को पूरा टाइट हो चुका है। नट पूरा टाइट हो चुका है। बताएं मैं वीडियो कैसा लगा कमेंट ऑप्शन में बताएं।